हाय एवरीवन, वेलकम टू दिस न्यू सेशन एंड आई एम डॉक्टर पाला और आज हम डिस्कस करेंगे जीएस पेपर 3 के रिसोर्सेज यूजिंग दिस सिलेबस. सो लेट्स बिगिन. अभी मेरे सामने है सिलेबस एंड जीएस 3 में आता है टेक्नोलॉजी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, बायोडाइवर्सिटी, एनवायरनमेंट, सिक्योरिटी एंड डिजास्टर मैनेजमेंट. सो दीज आर द ब्रॉड एरियाज ऑफ द सिलेबस फॉर जीएस 3. सो इसमें फर्स्ट पॉइंटर इज इंडियन इकोनॉमी एंड इश्यूज रिलेटेड टू प्लानिंग, मोबिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, ग्रोथ, डेवलपमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट. The next two topics and in fact the next a lot of topics in line are of economy only, such as inclusive growth, government budgeting, crops and cropping pattern, which comes in the agriculture part, and farm subsidies, food processing, land reforms, liberalization, infrastructure and investment models. So ये जो सारे के सारे topics हैं आपके economy के, वो आपको मिल जाएंगे vision के, economy के value added material में. This is a very good material and इसमें लाइन से आप देख सकते हैं कि सारे के सारे टॉपिक्स हैं जो सिलेबस वाले हैं and this entirely covers everything and most of the areas I read from here जो नहीं जिसमें मुझे sufficient नहीं लग रहा था उसमें I added things in the margin जो भी सब मुझे extra important लग रहा था and few places में कहीं कहीं add करने की ज़रूरत थी but more or less I think this material is really good. For my prelims preparation of economy I had read the Sriram Iyer's General Studies Indian Economy book. So this was for prelims but for mains I think utna mains mein kafi zyada current affairs related zyada aata hai economy mein. So this is the book that mains ke liye maine nahi padha, ye sirf prelims ke liye hi padha tha maine. Apart from that, for economy there is one great resource. That is Niti Aayog India at 75 report and I think this is a really wonderful document because isme in fact this also helps for governance in GS paper 2. So this has a lot of topics. Jo table of contents hai usme kaafi sare topics of GS 3, GS 2, society, things like these are covered. Aap ye dekh sakte hain iska contents page. एंड इसमें अच्छी बात यह है दैट फॉर एवरी टॉपिक बस दो तीन पेजेस का ही मटेरियल है. इसका नोट्स भी बनाने का मुझे नीड नहीं लगा था बिकॉज लाइक दिस इज रिटन लाइक नोट्स ओनली एंड एकदम हेडिंग्स सब हेडिंग्स डाल के लिखा हुआ है. सो दिस मेक्स इट रियली गुड एंड देयर आल्सो ग्राफ्स गिवन यू, यू कैन यूज दीज ग्राफ्स इन योर एग्जाम इन योर आंसर्स. सो आई थिंक दिस इज अ वेरी ग्रेट रिसोर्स. So apart from that, I think one thing that everyone stresses that is very important is the economic survey. So economic survey ke liye volume 1 I read the complete economic survey but volume 2 I only read the summary. So there are a lot of videos available, there are a lot of you know explanations available for the economic survey. So you read that before the prelims only. So usme aap wo kuch mains ke liye bhi important points lagte hain to aap note down kar lijiye. Data can be very important. So all that comes in handy. And apart from that, I'd say Mains 365. Mains 365 is like the ultimate source for economy and for GS 3 because economy is very, very current affairs oriented. और जितना ज़्यादा current affairs oriented होता है उतना ही ज़्यादा Mains 365 का ज़रूरत पड़ता है. So that is for economy. Next comes a portion of science and technology. So in science and technology I only and only relied on Mains 365 and current affairs. There was no second source for science and technology for me. And then we come to environment. So environment mein likha hai conservation, environmental pollution and degradation, environmental impact assessment. So iske liye maine ek book use ki jiska naam hai Shankar Iyer. This is the book which I read for prelims also and also for mains. इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स ऑलमोस्ट कवर्ड हैं. तो दिस इज़ गुड इनफ फॉर इन्वायरमेंट. अपार्ट फ्रॉम दैट अगेन मेन्स 365 एंड वन मोर थिंग दैट आई डिड फॉर इन्वायरमेंट स्पेसिफिकली एज आई डिड फॉर अ लॉट ऑफ सब्जेक्ट्स बट इन्वायरमेंट के लिए ज़्यादा अच्छे से वॉज यूजिंग वन नोट एंड मेकिंग नोट्स ऑफ माई ओन फॉर वैल्यू एडिशन पॉइंट्स. सो वन नोट में इन्वायरमेंट में एज यू कैन सी हियर इज दैट आई हैव मेड टेबल्स फॉर स्टैटिस्टिक्स एंड एग्जाम्पल्स. जो भी न्यूज़ आ रहा है, जो भी एग्जाम्पल्स आ रहे हैं, जो भी मुझे दिख रहा है, ऑल दैट आई नोटेड हियर एंड डिवाइडेड देम इनटू सेपरेट टॉपिक्स.
सो ये काफ़ी ईजी हो गया था मेरा इन्वायरमेंट प्रिपरेशन इसके कारण एंड दिस मेड इट लाइक प्रिटी गुड. एंड लास्टली वी हैव सिक्योरिटी. सो इन सिक्योरिटी वी हैव रोल ऑफ एक्सटर्नल स्टेट नॉन स्टेट एक्टर्स चैलेंजेस टू इंटरनल सिक्योरिटी अगेन बॉर्डर एरियाज एंड वेरियस सिक्योरिटी फोर्सेज एंड देयर मैंडेट. सो इसके लिए बहुत लोग कहते हैं कि करेंट अफेयर्स इज सफिशिएंट व्हिच आई अग्री विथ बट आई वेंट वन स्टेप अहेड फॉर सिक्योरिटी एंड रेड दिस बुक ऑन इंटरनल सिक्योरिटी रिटन बाय अशोक कुमार एंड विपुल अनेकांत. सो दिस इज अ वेरी गुड बुक. आई फाउंड इट नाइस. तो ये आप देख सकते हैं मैंने ऑलमोस्ट काफ़ी सारी पढ़ी है ये किताब. दिस इज अगेन द बुक दैट आई रेड बिफोर माई इंटरव्यू ऑल्सो बिकॉज इन माई फादर इज इन द आर्मी सो आई हैड टू बी प्रिपेयर विद इंटरनल सिक्योरिटी. सो दिस बुक हैज़ बीन विथ मी फॉर क्वाइट अ लॉन्ग टाइम एंड आई लाइक्ड इट बट इट इज़ कम्प्लीटली ऑप्शनल टू रीड इट और नॉट टू रीड इट बिकॉज करेंट अफेयर्स पढ़ के भी इट आई थिंक इट इज़ सफिशेंट. सो दिस इज ऑल फॉर GS3. GS3 में इफ आई हैव टू से एनीथिंग अलग से तो दैट वुड बी की एग्जाम्पल्स डेटा स्टैटिस्टिक्स करेंट रिलेटेड चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं GS3 में. सो कीप नोटिंग दैट डाउन एंड दैट कम्स हैंडी especially examples and case studies. So I think that is good for GS3. Thank you.